बदला लेने में वो राहत नहीं जो माफ करने में राहत है, बोलने में वो राहत नहीं जो। भाई अगर आप इस तरह की एआई वॉइस के साथ वीडियो बनाना चाहते हो तो इस चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लो। बदला लेने में वो राहत नहीं जो माफ करने में राहत है, बोलने में वो राहत नहीं जो चुप रहने में राहत है। आप जहां मर्जी रहो, अपनी जुबान काबू में कर लो और सब्र को अपनी जिंदगी का साथी बना लो। माफ करना अपनी तबीयत बना लो, बगैर हिसाब किताब के जन्नत में जाओ।